हेलो। ये सर हमको जॉब चाहिए थी। जॉब दे सकते हैं आप? जी कौन बोल रहा है? एचआर सर। एचआर क्या? हेमंत राठी सर। अच्छा, कहाँ से बोल रहे हैं? एचआर सर। मतलब एचआर कहाँ कहाँ से हरियाणा बोल सर। रहे हैं? हरियाणा सर। अच्छा अच्छा, हरियाणा में कहाँ से बोल रहे हैं? हरियाणा में कहाँ से? एचआर सर। एचआर। हिसार सर। भाई साहब, आपको मेरा नंबर कहाँ से मिला है? एचआर सर। अरे एचआर क्या? हर्षित राय सर। उन्होंने दिया था, दोस्त हैं हमारे। हर्षित कौन भाई? एचआर सर।